ढोलबाजी की आवाज से मुर्गियों को दिल का दौरा, मालिक ने बारातियों पर मुकदमा दर्ज करवा दिया। भारत में पड़ोसी की बारात पोल्ट्री मालिक को गहरा सदमा दे गई। तफसीलात के मुताबिक रंजीत ने बारातियों पर इल्जाम लगाया कि ऊंची आवाज में ढोल बाजे और गाने बजाने की वजह से इसकी 63 मुर्गियों को दिल का दौरा पड़ गया, जिसकी वजह से वो हलाक हो गई। फार्म मालिक के मुताबिक बारात इतवार की शब 11:30 पर इसके फार्म के सामने से गुजरी। गानों की हद से तेज आवाज सुनकर मुर्गियां गैर मामूली रद्द अमल देने लगी और कुछ मुर्गियां उछलने लगी। रंजीत का कहना था कि इसने डीजे से म्यूजिक कम करने का कहा तो इसने एक ना सुनी, जिसके बाद एक एक करके 63 मुर्गियों की मौत हो गई। डॉक्टर्स का कहना है कि तेज आवाज के सबब मुर्गियों को सदमा पहुंचा, जिससे वो जांबर न हो सकी। मुनासिब नौकरी न मिलने के बाइस रंजीत ने 2019 में निजी बैंक से 2 लाख रुपए का लोन लेकर फॉर्म खोला था। रंजीत ने अपना नुकसान भरने के लिए बारातियों से दरख्वास्त की, जिन्होंने साफ इनकार कर दिया। बादअज़ा कोई दूसरा रास्ता नजर न आने की सूरत में उसने थाने का रुख किया और FIR दर्ज करवा दी।